जी अस्सलाम वालेकुम। तजर्बा किया था, बटेरे के अंडे मिले थे कहीं से, तो डब्बे में मशीन का सर्कट लगा के ये जनाब माशाल्लाह रिज़ल्ट मिला जनाब। गत्ते के डब्बे में ये 5 बच्चे माशाल्लाह निकल आए हैं। 2 बच्चे मर गए थे और खुद 3 अंडे जो थे वो अनफर्टाइल थे। गत्ते के डब्बे में जनाब कामयाबी हुई। लें जी माशाल्लाह, पहली फीड भी खा रहे हैं और वो पानी भी पीना शुरू हो गया। सुबह बच्चे निकले हैं, ये चूज़ों वाली फीड ब्रीक पीस के डाली है और वो पानी रखा है, तो माशाल्लाह जनाब पानी भी पी रहे हैं बच्चे।